ओम नमः शिवाय। शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी। रामायण सुंदरकांड पहला सर्ग। सदा सफल सब कार्यकारी बलिवीर महाशक्तिधारी मति गति विवेक अतुल जन जाना हनुमान गुणवान बखाना सिद्धि सदन विदु वदन सुशूरा करम कुशल ज्ञान नीवर पूरा जावे जहाँ सफलता पाए बिगड़े काम तुरंत बनाए संकट नाशी विघ्न विनाशी कामना कल्प तरु सुख राशि राम भक्त संगी सुखदायक सच्चा सुहृद समर्थ सहायक धर्म धुरीन धीर धरासा निर्मल विद्वान विद्या परासा निर्भय सूरमा असुर विजेता नीति निपुण नर जनगण नेता पवन पूत पावन उपकारी सिद्ध हस्त जब जग संचारी महामना मुद मंगल दाता प्रेम परायण का परित्राता ऐसा नरवर वीर तर प्रेरित किया विशेष जामवान ने उस समय ज्यों हो काम अशेष जामवान के सुन वचन पवन पुत्र अतिशूर सज्जे सर्व शरीर कर बना वीर रसपूर भाल लाल विशाल सहित भानु सम दिव्य रूप परम हर्ष को धार कर उठा वह बोल स्वरूप बोला बहुत गंभीर भन ओकर नम्र विशेष तरता हूँ बुद्ध शक्ति से मैं यह सिंधु अशेष जाऊंगा निर्विघ्न मैं सागर के उस पार देव असुर जन लोक से सकूं नहीं मैं हार रोक टोक को काट कर सब बाधा कर बाद लहरी लोलित लवण जल लूं मैं लांग अगाध पूर्ण मम मन बुद्धि में बसा ऐसा विश्वास आऊंगा मैं लौट कर जा सीता के पास मन में मोद मनाइए तुम सब चिंता छोड़ आता हूँ मैं सफल हो असुर गर्व को तोड़ ऐसा जन जग में नहीं जो मुझको ले रोक मेरा मार्ग है खुला दश दिश तीनों लोक वीरवर के सुन वचन विरोचित बहुवार वानर वर्तव्य बलि हर्षित हुए अपार देखा पर्वत शिखर सा सबने वह उस काल तेजोमय रवि बिंब सा वज्रावय विशाल बोले वानर वीरवर वह राघव के काज तरने लगा है वारिधि भूत से बलझर आज अंग सुसज्जित कर सभी कूदा सिंह समान जाता जल को चीरता वह जो हस्ती महान वह जाता था वेग से सीधा जैसे बाण महापोत जैसे बड़े नभ में ज्यो रवियान ग्रह चक्र सब मत्स्य गण पाकर मृत्यु त्रास भगे भीरु भयभीत हो भूले भूख निवास देख वीर हनुमान की अति भयकरी कुदान मामच थे भागते सर्वनाशी मान कांप रही जल राशि थी उठ रही लहर ताल होती जल की गर्जना देती प्राण निकाल उसके भुज प्रहार से जल छीटे नभ और चढ़ते इंद्रधनुष ले धारवे गति घोर उनमें सूर्य बिंब आ करता बहुत किलोल लहरों में बहुरूप बन होता डावाडोल उसके पद फटकार से ताड़ित जल के संग हथ होते जल हस्ती भी लिए भंग निज अंग उसकी छाती से छिला जाता सागर पाट उनका तन हिमखंड सम देता लहरे काट निर्मल नीले सलिल को तरता वह बलवान जो नवनील विशाल को लांघे महाविमान पर्वत हिरण्य नाप को लांग गया कर वेग वायु वेग वश जो गिरी लांगे भारा मेघ स्थल गिरी जल पार कर परले पहुंचे तीर गया गिरी त्रिकूट पर वह नरवीर सुधीर उसने लंकापुरी खड़े हो वहां निहारी मंडित कलश सुवर्ण सहित उद्यान फुलवारी राजमार्ग विभक्त सर्व से शोभित भारी नंदनवन के तुल्य अति रमणीय सारी कूप वापिका सहित वाटिका वन उपवन भी देखे उसने पेड़ सहित फल छाया सुमन भी नाना वेग विचित्र विचरते रमते जन भी सैनिक वीर विशेष बांके सुहर्षित मन भी कोट दुर्ग के सहित रक्षित बहु सेना सेती दिखी उसे विशाल पुरी उल्लासो लेती सुदृढ़ तोरण द्वार सहित वह शोभा देती सुरपुरी के सदृश सजी शुचि सुंदर एती उत्तर फाटक पास गया विधीर धृतिधर ऊंचा जो कैलाश देख कर उसको नरवर लगा सोचने यही इसको लांघे कौन नर दुर्गम है यह स्थान पुरी में जाना दुष्कर सोच समझ कुछ काल यही उसने निर्धारा असरूप को धार करूँ मैं कार्य भारा बदलू वानर वेश भरू मैं स्वरूप न्यारा सीता की कर खोज मनु रघुपति का प्यारा विस्मय विषम समय हो देश जन सब हो भी पर आए बुद्धिमान जन धीर तथापि नहीं घबराए दाव पेच रच रूप काम स्वसित बनाए नीति निपुण अति कुशल चतुर्वय सफल कहाए बने रात में काम जाना होवे उजाला चलते चाल विशेष काल हो गड़बड़ वाला भीतर बाहर रहे अंधेरा जब निराला करते अपने काम चतुर चुप चलकर चाला सूर्यास्त के समय निशा जब दश दिश छाई बुद्धिमान हनुमान कोटगढ़ लांगे खाई घुसे नगर के बीच चले चलकर चाल चतुराई फिरते बाटो बाट दिए व्यासु दिखाई लुक छिप कर रच ढंग करते अनुसंधान थे देखते ऊंचे घर राजघर जो महान थे चित्रित चारु स्वरूप चमकते शशि समान थे सज्जित रजत सुवर्ण
रत्नयुत सुर विमान थे, भव्य भवन बहुभांति, भूमि पर भूषित भाते, धवल पीठ शुचि श्याम, 8 खन नभ को जाते, खोजे सब एक एक, उसने दृष्टि टिकाते, उसको मिला न भेद, सिया का चक्कर खाते, उसने देखे गृह, बज रही जा सितारे, वीणा तंत्री नाद करते जा झंकारे, ताल सुरों के साथ माधुरी हिलती तारे, गाते गायक राग, झूलते शब्द उच्चारे, घर स्वस्ति का कार, निहारे उसने नाना, नारी जन का जहाँ रहा आना जाना, भूषण भूषा भव्य विभूषित भासित बाना, वेती सह सिंगार शोभती चांद समाना, देखे उसने असुर खेल में मन बहलाते, खान पान में मग्न नर्तक मोद में गाते, करते हास विलास रसिक रस रास रचाते, जब स्वाध्याय रत मंत्र सुसिद्ध बनाते, उसने देखे लोग काले कुरूप भयंकर, क्रोधी क्रूर कठोर, पर नारी धन धानहर, डेवड़ी पर अनेक खड़े राजा के अनुचर, भाला खड़क कटार गदा दंड त्रिशूलधर, देखता नाना जन गया वह हल्के पद से, बचता चलकर चाल निकला जन के नद से, राजभवन में गया भरा जो माया मद से, लगा सोचने वहां बुद्धि बल नीति विशद से, देखा राजनिवास उसने सुगरी शिखर पर, जिसका था प्रकार चारों ओर सुदृढ़तर, वेष्टित खाई बीच खिले थे जहाँ कमलवर, ऊंचा सज्जित भवन दिखता शोभा आकार, सुंदर रथ थे वहां, थे घोड़े हिन हिनाते, हस्तीशाला बीच करिवर सूंड हिलाते, शोभित सब गजराज झूमते कान झुलाते, मणि मोतीमय साज माँ शोभा थे पाते, उसी महल के मध्य घुसा वह चुप चुपाता, धीरे धरता पैर, फिरा फिर नयन फिराता, कोण कोटरी सभी ध्यान दृष्टि में लाता, नारीगण पर अधिक खोज के नयन जमाता, उसने देखी वहां रावण जिन्हें हर लाया, देश जाति ग्रह से असुर ने जिन्हें भगाया, दाव पेच रच स्वांग शक्ति से जिन्हें उठाया, नारी रत्न अनेक हरि उस रच कर माया, खान पान कर नाच थकी थी मोद मनाती, हास विलास विशेष बीच रह रमती गाती, निद्रा बीच वे सभी पड़ी बेसुध सुख पाती, तजभूषण पहरान सुप्त थी मुदमद माती, सब मुखड़ों पर नयन फिराता अनुसंधानी, मन में रखे बात कहीं हो राघव रानी, कृत्रिम कुसुमों से हटे जो छटपट प्राणी, तथा हटाता आंख सिया नहीं जान ज्ञानी, फिरता वह तब गया दिव्यवर एक स्थान में, जड़े हुए थे रत्न विभूषित उस मकान में, सुवर्ण चित्र अद्भुत सजे थे शुचि दलान में, थी माला बहुभांति शोभित स्थान महान में, सजा सुवर्ण पलंग सुंदर मृदु बिछान से, मोती झालर साथ बढ़िया देव विमान से, दिखा उस पर उसे सुप्त नर आन बान से, समझा रावण वह है लगता अनुमान से, पास सेज पर पड़ी लखी जो उसने नारी, रूप रंग की राशि सौंदर्य था तनधारी, समझा कर अनुमान सुबुद्धि अन्वेषणकारी, है पटरानी यही शुभ मंदोदरी सारी, महिला मंडल वहां देख कर उसने ऐसे सोचा निज मन बीच जाऊं बच पाप से कैसे, नारियां देखना यो सुप्त जो ऐसे वैसे, है निरा अनचार कर्म अधम कहाँ जैसे, करते यही विचार उसके चित्त में आया, पाप बुद्धि से नहीं लखी मैंने पर काया, मुझ में नहीं कुभाव देखते लेश समाया, मन में नहीं विकार आया देखिए जाया, स्त्रीगण को छोड़ खोजता और कहाँ जा, नारी जन अतिरिक्त पता नहीं सकता मैं पा, जैसी जो हो जिनस खोज में उस खोजिए उसमें ही आ, मनुजा हरिणों बीच मेले नहीं बुद्धि बल्ला, साहस उत्साहधार चला वह चक्कर देता, लगा देखने स्थान विचक्षण भेद का वेता, गुप्त रमन के स्थान देखता सुधबुध लेता, सीता भेद न जान हुआ उदास वह नेता, हुआ चित्त में चूर चिंता शोक से चंचल, दृढ़ चट्टान समान रहा नहीं चतुर अविचल, मरना किया विचार उसने निज मन के स्थल, धिक्कित जीना जान जगत में होकर निष्फल, उसने सोचा बहुत चिता चिन्ह आँच लगाऊं, उस पर चढ़कर आप भस्म मैं देह बनाऊं, अथवा जल में कूद पुनरपि बाहर न आऊं, खान पान सब त्याग कहीं मैं पड़ मर जाऊं, मुनि तापस बन रहूं वनों में धुनी रमाकर, पुष्प पत्र जो मिले गिरा पड़ा वही खाके, काटू जीवन काल शीस पर जटा बढ़ाकर, पर मैं निराश मिलूं ना सुजन को जाकर, ऐसे करता सोच रहा कुछ काल खड़ा वह, बदल विचार तरंग कर फिर मन को कड़ा वह, उत्साह आशा साथ करके साहस बढ़ा वह, सिया खोज के हेतु काम में कूद पड़ा वह,
सर्वश्रेष्ठ है यह, तजिए नहीं पुरुषार्थ, अंत समय तक आश रखकर साधिए स्वार्थ, जी जीवन पर खेल करिए सिद्ध परमार्थ, है ही शक्ति उद्योग जीवन सार यथार्थ, होवे नहीं निराश कष्ट अति काल कड़े से, आगे बढ़ता जाए मनस्वी उत्साह बड़े से, भगे भ्रम भय भूत उद्यमी वीर खड़े से, चूहा बिल्ली ना डरे आलसी लिटे पड़े से। दूसरा सर्ग। बुद्धि शक्ति संभाल कर फिर वह हुआ तैयार, कूद चढ़ा तब देखकर पास एक प्रकार, दिखी उसको वाटिका फूली फली अशोक, पथ पेड़ खिले पुष्प से सुंदर जो सुरलोक, उसमें कूदा वीरवर फिरने लगा विशेष, उछल फान सब स्थान में करता वह प्रवेश, कुसुम क्यारे उद्यान में दिखे उसे अनेक, विमल नीर की वापिका दिखी तो कुछ एक, अमल सलिल की चल रही सरसर करती कूल, सर जल में दल कमल थे खिले सुगंधित फूल, घनी बनी थी वहां पर झूल रही बहु बेल, रंग बिरंगे विहंग गण सोते पक्ष को मेल, लता मंडप आसन शुचि सुंदर क्रीड़ा स्थान, कुसुम कमल के कुंज थे गदली भाग महान, चंदन चंपा पेड़ भी याम नीम तरुशाल, उसने नाना भांति के देखे वृक्ष विशाल, उस वन में बहती नदी निर्मल जिसका नीर, देखी उसने रात में था शुचि जिसका तीर, नदी तीर पर घास थी हरित मृदु समरूप, सुंदर शिला समान से थट था बहुत अनूप, हनुमान वहां ठहर कर लगा सोचने बात, सीता आवे कदाचित यहाँ पर पिछली रात, भ्रमण रमन बनवास में करती पति के साथ, वन विचरण में मन किए सिमरन कर रघुनाथ, उद्यान गमन अभ्यासिनी वह तो हुए सबेर, आवेगी अवश्य यहाँ इसी स्थान एक बेर, पति वियोग में व्याकुला विरह वेदना मान, दिल दुख रोने के लिए आवेगी स्थान, संभव है आना यहाँ उसका प्रातः काल, संध्या करने के लिए ध्याने देव दयाल, स्वच्छ जल शुभ नदी पर नित्य करम मन ठान, सर्व सुंदरी आसिया सिमरेगी भगवान, राज रानी अनुकूल है सुचि सुंदरी है बाग, जीती है तो आएगी वह कर जल वन राग, पेड़ पत्र में रह छुपा वहीं पर वह अवाक, इधर उधर सब और ही रहा लगाए ताक, अंधकार में मग्न जन चाहे ज्यों आलोक, आतुर औषध को यथा अन्न सुधा में लोग, चंद्रोदय चाहे उहा चंचल यथा चकोर, सिया दर्शन को वह तब व्याकुल था उस छोर, रात शेष है समझकर करने को फिर खोज, चला चतुर वह घूमता भीतर भरनव ओज, गोल ग्रह दिखा उसे श्वेत यथा कैलाश, मणिमंडित सोपान युत लांग रहा आकाश, सहस्र स्तंभ थे सुदृढ़ उसमें शोभावान, सुखासन सुंदर थे शुचि नाना वेदी स्थान, घर के आंगन बीच तब उसने नयन पसार, देखी देवी दुर्बला अति क्षीण निराहार, दूज चांद सम निर्बला सहित सहज निर्जोत, धूम गिरी जो आग हो शरद सरित का सोत, पुष्पहीन जो कमलिनी तरु जो पत्र विहीन, वेश विभूषा रही थी तो वह दुखिया दीन, वस्त्र पीले जीर्ण से ढाक रही थी अंग, दुबली थी उपवास से विषम विरह के संग, सजल नयन नीचे किए अंतर मुख कर ध्यान, लेती लंबे सांस थी ताड़ित नाक समान, गौरी गुण गरिमा भरी मूर्तिवत कर मौन, बैठी थी मुख मूंद कर जग जीवन गिन गौण, जिसने दुख देखा नहीं कभी भी कष्ट कलेश, बहुत विवेश व वेदना पाथी रही विशेष, चहुं ओर से घिर रही असुरी दल से दीन, कुतियों से जैसे मृगी यथा जल से मीन, दुख दशा में देख कर उसको यो हनुमान, संभव है यो हो या सिया करने लगा अनुमान, बार बार की सोच से चिन्ह सर्व पहचान, निश्चय सीता है यही गया तभी वह जान, हनुमान ने जब सीता जानी उसकी तब काया कंपानी, आंखों से बरसा वह पानी, बोला मुंह में मध्यम वाणी, कष्ट क्लेश कठुतर ऐसे, कोमल काया सहती कैसे, क्यों कर कड़वा काल बिताती, जीवित क्यों है दृष्टि आती, शठ सठ संकट सह कर के ही फिर भी जीवित है वह देही, वज्रमयी है इसकी छाती, विपद विद्युत से जो ना फट पाती, पुत्र वधु दशरथ की जेठी, सहे ताड़ना देखे हेठी, राघव राज की पत्नी प्यारी, घिर बंधन में हो दुखियारी, सुवर्ण घर में बसने हारी, धूल पे बैठे यो है नारी, सुगढ़ सुंदर दासियों वाली, उसे घेरे असुरिया काली, कुबड़ी विकला अधिक कुरूपा, दीर्घ दंत नखा कुविरूपा, चिपटी चौड़ी नाक चढ़ाती, कर्कश केशा कर फटकाती, मुखरी भय करी भद्दी यही, घेर रही इसको बल से ही, कर में लेकर खड़क कटारी, हा हा हन हन कहे हत्यारी, बोलती वचन विषम विशाले, बहुत बुरे बेदक बहु मैले, लप लप करती जीभ निकाले, मोटे होठ परुष ले काले, हनुमती लंबोदरी बाला, फिरती ऊंट यथा मतवाला, राघव भार्या आर्या रानी, इनमें घिरी जो जाल में प्राणी, देखूं सर्व यहाँ जो बीते, करे यत्न जब जन हो जीते, पथित तरु पर चढ़ मैं जाऊं, तरु शाख में देह छिपाऊं,
लुक छिपकर निज कार्य साधूं, सफल बनूं राघव आराधूं। शीशब पर चढ़कर तब सोही, पत्र शाखा में गुप्ततर होही। देख रहा था ताक लगाए, और सभी को नयन फिराए। देखा तब हनुमान ने आता, मत हस्ती सम नर मदमाता। मणि मोती युत भूषण धारे, केश वेश विशेष सवारे। आता नारी गण का साथी, हथिनी दलयुत जैसे हाथी। लक्षण चिन्ह से उसने जाना, है रावण मन में यह माना। दबक सिमट कर लिपटा त्यों ही, तरु शाख से वल्ली ज्यों ही। अवलोकन कर रावण आया, कांप गई सीता की काया। पीपल पत्र पवन से जैसे, कापी वह उससे तब ऐसे। मन रथ पर बैठी भय खाती, भरता औरती दौड़ी जाती। विचार विद्युत वेग बढ़ाती, थी पति को वृत्त बैठाती। पति की चरण शरण में लीना, तन मन से थी दुखिया दीना। अवयव कछु एवं सकुचाती, चित्त में पति नाम को ध्याती। मधुर वचन से लगा लुभाने, उसे असुर निज भाव बताने। बोला वह तू क्यों घबराई, तुझ पर है भयता क्यों छाई। चाहता हूँ तुझे सुख देना, मैं दुखड़े तेरे हर लेना। मुझसे भरो भय करो ना कोई, मानो कहना सुंदरी सोई। प्रीति करो मुझ पर तुम ऐसी, करे प्रिया प्रिय पर जैसी। क्यों तू यूं भू पर है सोती, रख उपवास देह बल खोती। प्रेम परा मेरी बन जाओ, कुसुम सेज पर सो सुख पाओ। अश्वस्ति की करो सवारी, राग रंग सुनो सभी प्यारी। मानिए कथन करो ना देरी, मुझको कहो प्रिय एक बेरी। सुख संपत सब कुछ जो मेरी, उस पल से होगी वह तेरी। यौवन जीवन जाते बीते, सुख का समय तू खोना सीते। फिर लौट कर दिन नहीं आते, सुख के जो हैं चिजते जाते। करो हार सिंगार सुहाने, भोगो भोग सर्व मन माने। हास रमण से मन बहलाओ, मानव तन को सफल बनाओ। तजिए राघव वलकल धारी, वनवासी तापस भिखारी। उस मुझ में है अंतर एता, राव रंक में होता जेता। यहाँ रामचंद्र का आना, मुझसे लड़कर तुझको पाना। है असंभव यह तथा ही, शशक सिंह नभ पुष्प यथाहि। है शंकित उसका तो जीना, यदि जीवित हो भी बलहीना। तो भी अकिंचित कर कहावे, यहाँ नहीं पदचर आ जावे। इसलिए कर रमण रमणीय, भोगो भोग यथेष्ट प्रिय। स्वजन स्नेही जो हैं तेरे, वे भी पावे धन भव तेरे। मेरे नौकर चाकर जो भी, दासीगण जितना है सो भी। रानीगर मेरा भी सारा, सीते होगा सर्व तुम्हारा। आज्ञा तेरी सदा चलेगी, वाणी तेरी नहीं टलेगी। मानेंगे सब जन तुझको ही, होगी तू प्रिया मुझको ही। तीसरा सर्ग। रावण के सुन वचन तब सीता कर आवेश, बोली तब रोती हुई पाती पीड़ा क्लेश। अपने घर से प्रेम कर मुझसे तू मुख मोड़, प्रीति लगा निज पत्नी से पाप पतन पन छोड़। पापी सिद्धि न पा सके ऐसे मुझको आज, तू तो पा सकता नहीं तज दे कुत्सित काज। सुकुल वंश की पुत्री को है निंदित यह काम, प्रेम भाव पर पुरुष से कहा नरक का धाम। मैं इस कुकर्म घोर में पड़ू नहीं त्रिकाल, फिर मुझे ऐसा ना कहो जीव वचन संभाल। पतिव्रता मैं हूँ सती, तू मुझसे मुख फेर। कंपित हो अति पाप से, सोच धर्म एक बेर। निजु नारियों की यथा, तू रखता है आन। लाज धर्म पर पत्नी के, ऐसे ही तू मान। क्या संत यहाँ है नहीं, सज्जन गुणी अपाप। वह तुझको रुचते नहीं, उनके कथन कलाप। यदि सज्जन होते यहाँ, धर्म कर्मरत लोग, तो तुझ में होता नहीं व्यभिचर का रोग। सुन उनके उद्देश्य शुभ, पालन कर आचार। तजता सर्व कुकर्म तू, मानस नीच विकार। तजकर संगति संत की, तज सब सद उपदेश। असुर नाश पर है तुला, पापी अधम नरेश। कथन न्याय हित धर्म के, नहीं सुने जो भूप। सर्वनाश पावे सही, वही समृद्ध रूप। इस कारण लंकापुरी, धन संपद भरपूर। रत्न जड़ित हीरक मणि, होगी चकनाचूर। तेरे इस अपराध से, धन जन गण का नाश। होगा अवश्य समझ ले, तज दे मेरी आश। तेरी धन सुख संपदा, निश्चय से तू जान। मेरे लिए तो है सब, हलाहल विष समान। नरवर रामचंद्र की, अनन्य भार्या एक। रवि प्रभा सम संगिनी, समझ मुझे सविवेक। लोकनाथ रघुनाथ की, करके भुज उपधान। मुझे नींद में भी कभी अपर का ना हो भान। रामचंद्र विद्वान की, पत्नी योग्य विनीत। होकर करूँ ना भूल से, कर्म धर्म विपरीत। स्वप्न में ना मेरा मन, सोचे पर का संग। टूक टूक चाहे करे, कोई मेरे अंग। रामचंद्र से मैत्री, कर ले तज हठ बान। शरणागत वत्सल बड़े, हैं बहुत दयावान।
रामचंद्र धर्मज्ञ हैं, तेज शक्ति बलखान। क्षमा करा अपराध निज, करके आदर मान। मुझे सौंप कर प्रभु को, रक्षित कर स्व प्राण। क्षमाशील वे देव हैं, धर्म रूप भगवान। एकमात्र उपाय यह है तेरे अनुकूल, नहीं तो होगा तू हत, सहित जाति कुल मूल। जब तक राघव वाण की होना विषम बौछार, तब तक प्राण बचाव का मार्ग ले तू ताड़। रघुपति लक्ष्मण वीर के जब बरसेंगे बाण, कोई न त्रैलोक में होगा तेरी त्राण। सीता ने कह कथन करारे, कर्ण कटु दे भेदन हारे। रावण को ऐसा भड़काया, उसका मानस वेग बुलाया। सीता कथन उष्ण सुन भारा, चढ़ा उसे कोप का पारा। भ्रिकुटी तान नयन तिरेरे, जीभ अधर पर फिर बोले। बोला वह उसको भय देने, तीक्ष्ण वचन वानवत पहने। वध के योगे है तू नारी, अधिक हठीली बहुत करारी। मन में आता है एक बारी, काटू काया तेरी सारी। पर अवधि 2 मास की जोही, दी थी है अब बाधक सोही। उस तक तू यदि कहना माने, मुझको अपना पति कर जाने। तो पावेगी सुख से जीना, नहीं तो समझ री मतिहीना। अवधि अनंतर पाचक मेरे, टुकड़े टुकड़े करके तेरे। भून पकाकर उन्हें सबेरा, प्रात राश लाएंगे मेरा। वाके वज्र से जनक जाई, मेरु शिखर तुल्य ना कंपाई। धर्म धुरी धैर्य को धारे, बोला फिर भी वचन करारे। निश्चय यहाँ जन शुभचारी, है जनपद का कल्याणकारी। तुझे निंदित कर्म से रोके, ऐसे वचनों को जो टोके। तुझसा अपर नहीं है पापी, जिसमें कुमति तथा हो व्यापी। राघव भार्या को तू चाहे, अपनी मृत्यु आप बुलाए। नयन बुरे मुझ मुख पर लाते, क्यों तब कोई नहीं गिर जाते। दशरथ सुत वधु को सताते, प्राण तेरे क्यों ना मिट पाते। वध वचन जो तूने उच्चारे, मेरे लिए भयंकर भारे। कहे वीरता क्यों तू कोरी, जब लाया मुझको कर चोरी। सिया वचन सुनकर वह खीजा, पसीने से तस्तन पसीजा। कोपा खोलकर भुजा हिलाता, दांत पीसता होठ चबाता। असुरी गण को वह यह बोला, इसका तन मन करिए पोला। डांट डबट कर भीत बनाओ, ज्यों तो कर इसको समझाओ। उल्टे सीधे साधन से ही, सीधी करो अब तुम इसे ही। मेरे वश में हो है ज्यों ही, करिए सब उपाय भी त्यों ही। यह आज्ञा देकर वह क्रोधी, गर्जा बहुत नए धर्म विरोधी। स्त्री उस समय मालिनी आई, मिली उसको देती बढ़ाई। बोली असुर को वह सजीले, तजिए कृषा वृहनी पीली। इच्छा रहित को बहुत मनाना, तेज ओज है बल गंवाना। ऐसे वचनों से बहलाती, ले गई उसे वह हंसाती। राजभवन रविसम चमकीला, उसमें भूप गया हो ढीला। पीठ असुर ने ज्यों ही फेरी, सिया असुरियों ने आघेरी। कटु कथन करती कल्पाती, क्रोध भरी थी लपकी आती। भूप की भार्या भार्या बन अभागे, कौन कर्म है तेरे जागे। जो तू राजा के मन भाई, समझ सर्व यह पुण्य कमाई। जिस जन नेता शक्र भगाया, जिसने देवगण को हराया। जगजन नेता जो कहलाया, अब तू उसकी बन जा जाया। जिसने वश किए पवन पानी, जिसकी महिमा सबने मानी। उससे करो ना आना कानी, मूढ़े बनब उसकी रानी। बातें कही हैं हित करी जो, दुख हरी सुख भरी खरी जो। यह कहना जो तू न करेगी, बिना आई अवश्य मरेगी। तज राघव को जो है योगी, धनजनहीन वन दुख भोगी। निर्वासित मृग छाला धारे, फिरता वन वन मारे मारे। त्याग करो उसकी अब आशा, मान हर्ष तज सर्व निराशा। असुरपति की हो रही री, क्यों कृता ही कष्ट सहोरी। भूप सपति पुण्य से पाना, तुझको प्राप्त हुआ ज्ञाना। उसके अंतःपुर में जाओ, मन चाहे सभी सुख पाओ। चौथा सर्ग। असुरी जन के सुन वचन, सीता भरकर नैन। पतिव्रत में रत सती उनको बोली बहन। तुम सब मिलकर तो मुझे कहती हो वह बात। अधम कर्म जो पाप है, सती धर्म की घात। आर्य पुत्री तो न कभी करे असुर का संग। जाए जीवन जड़ मूल से, बने अंग भी भंग। आर्य नारी पतिव्रता, जाए नहीं पर पास। स्वप्न में भी भूल कर सहे न होना दास। रामचंद्र जी हैं पति, मेरा प्राणाधार। उसकी हूँ अनुगामिनी, मैं विधि के अनुसार। वनवासी होवे भले, सुख संपत्ति से हीन। धन राज्य से हीन हो, चाहे होवे दीन। मैं उसकी हूँ सहचरी, है वह मेरा नाथ। रवि की यथा सुरवर चला, शची शक्र के साथ। ज्यो रोहिणी चंद्र को, अरुंधति शुभ भाग। चाहे सदा वशिष्ठ को, लिए गाढ़ अनुराग। ऐसा मेरा प्रेम है, पति चरण में अटूट। लोपा मुद्रा गस्तस्य से, करती यथा अकूट। यथा सुकन्या च्यवन से, करती प्रेम अपार। सावित्री सत्यवान से, पालती परम प्यार। त्योमम प्रीति अनन्य है, राघव में एक तार। रात दिवस सब काल में, वचतन सहित विचार।
यथा श्रीमती कपिल की प्रेम पगी थी एक, अनन्य प्रेम से रघुपति त्यों है मेरी टेक। मदयंती सोदास से जैसा करती नेह, त्यों अखंड रुगराज से मेरा हति स्नेह। यथा केशनी सगर की कही पत्नी शुभ रूप, राघव मेरे हैं तथा प्रिय प्राण स्वरूप। दमयंती नल अनुरता यथा हुई उपमान, त्यो राघव दुराग्नि लो तुम मुझको जान। सिया के सुन वचन ऐसे असुरियां क्रुद्धा बड़ी, छुरी कुटा कटारी ले सब धुंझलाती हो खड़ी। कह वाक्य कठोर कड़वे चल कलेजे की कड़ी, दांत होठ चाटती हुई कूद सीता पर पड़ी। अब इसको मारो काटो बात जो माने नहीं, भून कर खाओ इसे यदि भूपति जाने नहीं। उधेड़ दो अभी चरम इसका सुख इसे पाने नहीं, चाहे जीना रही यदि तू कर यो बहाने नहीं। टेढ़े उल्टे सब उपाय वे सभी करने लगी, त्रास मास से भी उसके प्राण को हरने लगी। जीभ होठों पर फिराती झाग तो झरने लगी, शुद्धा पीड़ित यथा कदियां घास हो चरने लगी। कड़ी ताड़ना अति तर्जन लगी करने भय करी, मुंह उठा आती फिर ज्यो शुक्री वन चरी। दांत जीभ लात दिखाती यथा हो बिगड़ी खरी, थी सीता जो भी किंचित व्रत धर्म से ना टरी। अति तपाई असुरियों से सीता तड़पड़ा उठी, उसके अत्याचार से वह तब तो फड़फड़ा उठी। कहती राघव हा लक्ष्मण मुख से बड़बड़ा उठी, विरह वेदना बन बिजली उसमें तड़तड़ा उठी। असुरियों के कर्म कटु को देख बोली त्रिजटा, दो तजरी इसे सताना कहो कुछ ना जला कटा। मैंने देखा है सपना अशुभ सूचक जो घटा, नाश लंका असुर जन का पुण्य पड़ता है फटा। सहस्र अश्व जुड़े दिखे मुझे एक विमान में, श्वेत वस्त्र माला धारे रघुपति उसी यान में। लखन उनके साथ दिखा पूरी आन बान में, सीता मिलती रघुपति से दिखी उसी स्थान में। पुनः देखा एक हाथी जो पर्वताकार था, दांत चार थे तो उसके सहित सब सिंगार था। श्वेत माला वस्त्र पहरे सानु जो सवार था, भानु संवै रामचंद्र लिए तेज अपार था। आए सिया पास रघुपति साथ भाई को लिए, दौड़ कर जा मिली सीता लगी पतिवर के हिये। चढ़े हस्ती पर वे तीनों दिखाई पुर पर दिए, देखे पुनरपि रथारूढ़ पुरी को वश में किए। विमान पुष्पक पर बैठे दिशा उत्तर को गए, देखे मैंने वे तीनों वस्त्र पहरे सब नए। हर्ष से भरपूर थे तब शांत शोभित सुखमय, सर सुंदरी लगी सीता दुख जिसने थे सहे। देखा रावण को मैंने मुंह सिर मुंडा हुआ, लाल कपड़े किए धारण पीने में था जुड़ा हुआ। तेल पीता नाचता था भ्रांत चित कुड़ा हुआ, दक्षिण दिशा को चढ़ खर पर था जाता उड़ा हुआ। नग्न बहुत कुवचन कहता मत तो वह था पड़ा, गधे ऊपर से गिरकर भूमि पर वह जा पड़ा। जिस सर में काला कीचड़ था दुकंदित अति सड़ा, उसी में तब असुर राजा कूद करके जा पड़ा। देखी ऐसी ही मैंने दशा कुल परिवार की, असुर के सब बंधु सुत की सचिव जन घर बार की। थे सब कीचड़ में लथपथ यथा होवे नार की, असुर सुरा मग्न हुए तज चिंता धर्माचार की। पूरी लंका बनी चूर्ण डूब सागर में गई, उसकी वहां रूप रेखा कुछ पीछे कुछ भी ना रही। स्वप्न ऐसा देख तभी मुझे सूझी यह नहीं, नाश होगा असुरपुर का राघव हस्त से सही। इसलिए तुम तदोतर्जन और करनी ताड़ना, रघुराज की पत्नी को यो उचित न लगे झाड़ना। हमें चाहिए दे धैर्य इसे शांति उभारना, नहीं तो रघुराज को पुर होगा ही उखाड़ना। सती सुंदर शुचि सुशीला सरला सच्ची है भली, पतिव्रत से राई भर यह जो नहीं टली। लोभ लालच में फसीना धर्म धृति से ना चली, अचल चुल समा विचल चित चतुरा का बली। सर्व साधन से सभी तो अब इसे सुखिया करो, ना सताओ दो आदर रामचंद्र से डरो। इसे पूजा नमस्कार से अच्छे वर फिर तो करो, व्यर्थ बाधा भय देकर कुभार भीतर ना भरो। कमल तुल्य विशाल इसका नयन फरका वाम है, इसकी फरकती वाम भुज सिद्धि सूचक काम है। फरक रही भाई जंगा बहुत रहित विराम है, ऐसे लक्षण चिन्ह खाई शकुन शुप्तर नाम है। घोंसले में रह वह पक्षी सुर मृदु है बोलता, यहाँ आंगन वाटिका में मधुरता है घोलता। इसी से है हनुमान तो भेद भावी खोलता, भला भविष्य भगवती का पास ही है डोलता। त्रिजटा के कथन से कुछ असुरिया सकुच आ गई, रात भर जगते हुए भी अधिक कर उकता आ गई। तंद्रावश आंखें उनकी गाढ़ झपकी खा गई, मध्य मता मूर्छिता मन नींद वश में आ गई। खड़ी सीता उस समय थी छिंछपा तरु के तले, नयन उसके बह रहे थे प्राण जाते थे चले। चिता चिंता पर चढ़े सब अंग जाते थे जले, पकड़ शाख अशोक कुसुमित भाव कहती थी भले। जय श्री राम।